guys, welcome back to my YouTube channel Glam Girl. So guys, today I will review a product that is very useful. So guys, before moving to the video, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा. So let's move on to the video. So this is the box. It is 3-in-1 steam inhaler vaporizer. I have purchased this vaporizer from Flipkart by Riddhi Golden Line. So guys, this is very useful product. जैसा कि आप लोग जानते हैं आजकल कोविड कितना बढ़ चुका है, इसलिए मैंने ये वेपोराइज़र बाय किया है. सो ये जो वेपोराइज़र है वो 2 वेज में काम करता है, हेल्थ केयर प्लस ब्यूटी केयर बोथ. आप ये वेपोराइज़र अपने हेल्थ के लिए भी यूज़ कर सकते हैं प्लस ब्यूटी के लिए. जैसे कि आपके हेल्थ प्रॉब्लम्स हो गए, जैसे कि आपको कॉमन कोल्ड हो गया, फीवर हो गया, आपका नोज़ जाम हो जाता है, तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं. एंड गाइज आप देख सकते हैं कि ब्यूटी केयर में भी कितने सारे बेनिफिट्स हैं. नाउ लेट्स सी कि ये वेपोराइज़र कैसा है. नाउ आई विल ओपन द बॉक्स. नाउ अब आप देख सकते हैं कि इसमें 3 अटैचमेंट है, एक मग है और उसका एक कैप है जिससे स्टीम निकलेगा. अब मैं आपको सारे अटैचमेंट के बारे में पूरे डिटेल में बताऊंगी 1 बाय 1. सो इसमें 3 अटैचमेंट हैं, 1, 2 एंड 3. और ये जो है मग है और वो इसका ये कैप है. सो सबसे पहला अटैचमेंट है ये नोज़ इन्हेलर. ये स्पेशली नोज़ के लिए ही है. जैसे कि आपको सर्दी हो जाता है, कफ एंड कोल्ड हो जाता है, फीवर हो जाता है, तो आप इससे अच्छे से नोज़ से इनहेल कर सकते हैं. आपको क्या करना है, ज़रा सा वाटर में विक्स डालना है और आप इससे इनहेल करेंगे तो आपका जो नोज़ में जो ब्लॉकेज है वो सारा ही क्लियर हो जाएगा और आप अच्छे से ब्रेथ ले सकोगे. तो आपको क्या करना है, ऐसे अटैच कर लेना है और आप इससे नोज़ से इनहेल कर सकते हो. सारे ही अटैचमेंट बहुत ही अच्छे क्वालिटी के हैं. अब मैं आपको दूसरे अटैचमेंट के बारे में बताती हूँ. ये जो अटैचमेंट है वो फेस के लिए है. जैसे कि आप फेशियल सब करते हो तो जो स्टीम होता है वो एक पॉइंट से इससे निकलेगा. सो ये जो अटैचमेंट है ये 1 पॉइंट से आपके फेस पे स्टीम देगा. अब है ये लास्ट अटैचमेंट. ये जो अटैचमेंट है ये आपके ऑल ओवर फेस पे स्टीम देगा. ये जो अटैचमेंट है ये आप दोनों वेज में यूज़ कर सकते हो, ब्यूटी केयर एंड हेल्थ केयर बोथ. और ये जो क्वालिटी है इसका वो बहुत ही अच्छा क्वालिटी का है. फ्लिपकार्ट में आपको ऐसे ही वेपोराइज़र ढेर सारे मिलेंगे बट वो अच्छे क्वालिटी के नहीं होते हैं, बट ये जो है बहुत ही अच्छे क्वालिटी का है. ये मग है, इसमें आपको वाटर फिल करना पड़ता है. इसमें 3 लेवल दिए हैं, मिनिमम, मीडियम एंड मैक्सिमम. आपको मीडियम या मैक्सिमम तक वाटर फिल करना है. अब है ये इसका कैप जिससे आप उसे क्लोज कर सकते हो. इसमें यहाँ से स्टीम निकलता है. सो आपके फेस से या नोज़ पे आपका स्टीम जाता है. और ये जो केबल है वो भी बहुत ही अच्छी क्वालिटी का है और लॉन्ग भी है. अब मैं आपको बताऊंगी कि इसको कैसे यूज़ करते हैं. आपको क्या करना है, सिंपली वाटर फिल कर लेना है. आपको टैप वाटर ही यूज़ करना है, आप आरओ वाटर यूज़ ना करें. अगर आपको कफ एंड कोल्ड हो गया है या फीवर हो गया है या नोज़ ब्लॉकेज हो गया है या आप कोई भी हेल्थ केयर इशू से यूज़ कर रहे हैं वेपोराइज़र को, तो क्या करना है, ज़रा सा आपको विक्स ऐड कर लेना है और अच्छे से मिक्स करके यूज़ करना है. यू कैन सी मैंने मीडियम रेंज तक वाटर फिल कर लिया है. अब आपको इस तरह इसे क्लोज कर लेना है. सो पहला अटैचमेंट है ये नोज़ के लिए है. अगर आपको नोज़ ब्लॉकेज हो गया तो आप ये लगा सकते हो. अगर आपको अपने फेस के लिए कुछ करना है तो आप भी ये अटैचमेंट लगा सकते हो. और अगर आपको ऑल ओवर अपने फेस पे स्टीम देना है तो आपको ये अटैच करना है. आपको ऐसे अटैच कर लेना है और थोड़ी देर के लिए आपको 1 to 2 मिनट्स के लिए वेट करना है और इससे आपका स्टीम आने लगेगा.
अच्छे से अटैच करने के बाद आप वायर लगा लें। फिर इसके बाद 2 to 3 मिनट्स के बाद आपका स्टीम आने लगेगा। सो गाइस, मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां से चेकआउट कर सकते हैं। अब आप देख सकते हैं इसमें हल्का हल्का स्टीम आ रहा है। आफ्टर 1 मिनट यू कैन सी ये पूरा ही अच्छे से स्टीम आने लगा है। अब आप अपने फेस को अच्छे से स्टीम दे सकते हैं इसमें, लाइक दिस। आपको ऐसे ही अपने फेस पे स्टीम लेना है। आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो। इफ सो देन लेट मी नो इन द कमेंट सेक्शन एंड ऑल्सो डोंट फॉरगेट टू लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर माई वीडियोज एंड आई विल सी इन माई नेक्स्ट वीडियो। बाय गाइस।